नमस्कार, मैं संगत त्रिपाठी आज आपको स्वर विज्ञान की रेमेडी बताएंगे, जिसमें आपको गैस की प्रॉब्लम जो एसिडिटी बनती है और कफ बनता रहता है, उसके लिए आपको स्वर चलाने की टेक्निक बताएंगे। तो सबसे पहले आप स्वर बदलने के लिए ये टेक्निक जानें। आप बाएं हाथ को अपने दाहिने कंधे के यहाँ पे हाथ रखें और लेफ्ट स्वर यानी बायां नली जो नाक के पास है उसको आप थोड़ा सा दबावें और दाहिने नाक की नली को खुला छोड़ें और अपने गर्दन को बाएं की तरफ कम से कम 2 से 2.5 मिनट तक झुकाए रहें। उसके बाद आपका धीरे धीरे श्वास दाहिने यानी राइट स्वर से चलना शुरू हो जाएगा और आपका एसिडिटी और गैस की समस्या, कफ की समस्या से आप निजात पाएंगे। आप देखें, इस तरह से आप प्रयोग कर सकते हैं। तीन मिनट में आपका धीरे धीरे राइट स्वर चलना शुरू हो जाएगा, जिसमें आपका भोजन सुपाच्य और जो कफ की प्रॉब्लम बार बार बनती है वह समाप्त हो जाएगा। जब भी कफ बनता है तो आपका लेफ्ट स्वर चलता है। लेफ्ट स्वर में ही जो है आपको कफ की समस्या प्रबल हो जाती है। हम आपके अंदर बैठे परमात्मा को प्रणाम करते हैं।